बता दिया सबको चीख चीख के मेरे पास कपड़ों की कमी है। गिफ्ट में इतने सारे कपड़े मिल गए मुझे, जो पहना है वो भी गिफ्ट का ही है। हे एवरीवन, बर्थडे तो कंप्लीट हो गया, लेकिन अब मैं दिखाने वाली हूँ अपने बर्थडे गिफ्ट। तो सबसे पहला गिफ्ट है ये, हैंडमेड है और मेरी फ्रेंड ने बना के भेजा है। देखते हैं इसमें मतलब क्या है। ठीक है, पहले मैं देखूँ बाद में दिखाऊंगी। आर्टिस्ट ने बना के भेजा तो आर्टिस्ट तो दिखाई देगा ही। ये तो मैं इसको रील भेजती थी, इसने यही बना के दे दिया। मैंने इसको बहुत रील भेजी है ताकि इसे आइडिया हो जाए कि मुझे क्या चाहिए, तो वही बना के दिया है। बहुत अच्छा लग रहा है। इसने स्पेशली पिंटरेस्ट से ये सारी चीजें कट आउट निकलवाई हैं, पिंटरेस्ट से लेके, और इसने मेरी फोटोज लगाई हैं उसके साथ में। अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये फोटो तो शादी का है। हम अपने पूरे गैंग में जो पहली शादी हुई थी उनकी वेडिंग में गए थे। चलो मैं दिखाती हूँ, पूरा दिखा दूँ एक साथ खोल के। दिख भी जाएगा ये। बिगड़ गया, एक एक करके दोबारा दिखाऊंगी, ये तो बिगड़ गया। टेक 2। ये है फ्रंट पेज। इसमें बहुत अच्छी डिटेलिंग की है हमारी क्रिएटर दीदी ने, प्रिया दीदी ने। इसे मैं बाद में आराम से पढ़ूंगी, अभी तो मुझसे पढ़ा नहीं जाएगा, इतना सब कुछ लिखा है उसमें। ये रहा दूसरा। तो जब भी कहूँ खुशबू की बारी मेरे से रिलेटेड रखा है इसमें, गुलाब रखे हैं इसमें। ये जब मैं इसे पहली बार लेके गई थी ना रेस्टोरेंट, ये तब का फोटो है। आगे भी है एक और है, मुझे लगा खत्म हो गया मामला। ये इसने मुझसे पहले बनवा लिया था। तम वाला, अब पता चली है क्यों कर रही है ऐसे कामों को। बहुत सुंदर, थैंक यू प्रिया। इसे दोबारा रात पर रखो, मुझे मान देगी। थैंक यू प्रिया, बहुत अच्छा है। अब भाई ना चुनी तो भाई थोड़ा सा दूसरा गिफ्ट। ओ एप्पल बना से आया। पहला दूसरा है भाई। ओ ये भी प्रिया की तरफ से ही है। ये दिया उसने, उसे पता है मुझे ब्लैक कलर पसंद है, लेकिन उसे मेरे ऊपर येलो कलर पसंद है, तो इसने ये दिया। ये थोड़ी सी जो अब चल रही है ट्रेंड में वो दिया है। मैं लास्ट में इन्हें सबको पहन के दिखाऊंगी। और चॉकलेट भी उसकी तरफ से, मुझे सब याद है, बाद में ये मत बोलना कि कुछ नहीं बताया इसने। ओ ये भी कुर्ती है। अच्छा भैया की तरफ से, सनी भैया की तरफ से ये कुर्ती आई है, सनी भैया की तरफ से। वो मेरे स्कूल के क्लासमेट्स थे, मतलब साथ में पढ़े हैं हम, अभी भी दोस्त हैं। बहुत अच्छी है, अभी पहन के दिखाऊंगी तो आप बताना कि ये मुझ पर अच्छी लगेगी या नहीं। वैसे भैया ने ऑफर दिया है, मुझे अच्छी ना लगे तो जिसकी दुकान से लेके आया उसे वापस कर देना। ये हमारे अमन भाई की तरफ से। अमन भाई की तरफ से आया है हमारे लिए ये गिफ्ट, उसे पता है मुझे यही पसंद आएगा। समय की पाबंद हूँ वैसे ना, फिर भी टाइम दिया। इसमें बुके भी लगा देता तो कुछ चला जाता, फूल वूल लगा के दे देता। चलो अच्छा है, थैंक यू भैया अमन भाई की तरफ से। और ये मेरे बाकी फ्रेंड्स की तरफ से कुछ चॉकलेट्स। इनमें से आधे से ज़्यादा चॉकलेट मैं खा चुकी हूँ, ये बची कुची थी मैंने दिखा दी है। ये मेरी बाकी जितनी भी फ्रेंड्स आई थी उनकी तरफ से चॉकलेट है। ये सबूत है कि मैं आधी खा चुकी हूँ, ये डार्क चॉकलेट है, ज़्यादा कभी नहीं। ये चॉकलेट्स जिन्होंने भी चॉकलेट्स दिए उन सबका बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे ज़्यादा जिसके लिए मैं एक्साइटेड हूँ वो है करी का गिफ्ट। वैसे पहला गिफ्ट मैंने खोल के देख लिया था, जो मैंने पहन रखा है, ये उसने बना के दिया है। कैसा लग रहा है? ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया था, इसलिए मैंने वीडियो के लिए यही पहन लिया। अब मैं आपको बात की मतलब बाकी चीज़ें दिखाती हूँ कि उसने मुझे क्या क्या दिया। इसको भी पता है येलो ही पसंद आएगा मुझे। ओ करी की तरफ से मुझे कुर्ती आई। टेलर जी टेलर जी अपने हाथों का करिश्मा तो दिखाएंगे। सब पहन के दिखाऊंगी मैं, और जो मुझ पर अच्छा लगा सब मैं बजाऊंगी। ओ लगता है कोट सेट है।
सूट सलवार तो वो देगी नहीं, मुझे पता है। ठीक है, ये पजामा, चलो क्या लगानी नहीं आ रही। थैंक यू अगेन इतने सारे प्यार के लिए और इतने अच्छे अच्छे गिफ्ट के लिए सभी को मेरा बहुत सारा थैंक यू। और वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। और अब मैं इन जो भी मुझे मतलब पहनने वाली वेयर करने वाली चीजें मिली है मैं अब आपको दिखाती हूँ पहन के। तो पहला तो ये है, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर सकती। सही है, इसके नीचे मैंने लगा था। तो अब मैं करने वाली हूँ इन सबको ट्राई पहनकर, और जो मेरे ऊपर सबसे ज्यादा आपको अच्छा लगे या गिफ्ट आपको सबसे ज्यादा कौन सा अच्छा लगे प्लीज कमेंट करके बताना। तो अब मैं करने वाली हूँ इनको ट्राई। बाय बाय। तो पहली है ये कुर्ती सनी भैया की तरफ से, कैसी लग रही है? मुझे तो बहुत अच्छी लगी, गला भी मिनिमम है जितना मुझे पसंद है। बाकी ये डिजाइन है, बाजू भी अच्छी। थैंक यू अगेन, मुझे बहुत पसंद आई। चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है, अपना ऑप्शन दिया था वैसे, पर अच्छी लगी। ये है मेरी दूसरी कुर्ती जो प्रिया की तरफ से है, बहुत अच्छी है। पर स्लीव्स और डिजाइन, और ये है पीछे का जो बहुत ट्रेंड में चल रहा है, जो बहुत ट्रेंड में चल रहा है। आई लव इट, आई टोटली लव इट। क्योंकि उसका कहना है कि मुझ पर येलो कलर ज़्यादा अच्छा लगता है, वैसे मुझे ब्लैक पसंद है, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो आप कमेंट करके बताना कि इससे पहले वाला आपको पसंद ज़्यादा आया या ये कलर। वो दोनों पीस एक ही हैं लेकिन अलग अलग इंसानों ने दिए हैं, तो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट भी कुर्ती है और अगेन वो येलो ही है। दोनों को पता है मेरे दोनों फ्रेंड को पता है कि मुझ पर शायद येलो ही अच्छा लगता है, पर मुझे ब्लैक पसंद है, फिर भी मैं ब्लैक ही पसंद करूँगी। तो ये है कली की तरफ से, कैसी लगी कमेंट करके बताना। ये इसका गला बैक नहीं है इसकी, सिंपल है। ये है लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कि इसके बाद जो पहले स्टार्टिंग में मैंने पहना हुआ था वो भी इसी ने दिया था, यानी कि कली खुद ही बना के। टेलर जी है ना तो फ़ायदा तो उठाएंगे। और मेरी मम्मी की तरफ से जो मैंने अपने बर्थडे पार्टी में पहना था वो था, और ये जितना भी सेलिब्रेशन और जो भी कुछ हुआ था केक वगैरह वो सब मेरे पापा की तरफ से था। और मेरी एक फ्रेंड केक लेके आई थी, वह बुरी ना हूँ याद दिला दिया, और चॉकलेट वगैरह भी लेके आई थी, वो मैंने आपको पहले बता दिया है। तो ये है सबसे आखिरी वाला गिफ्ट, अच्छे से आगे से गला और सिंपल बिल्कुल बात। बर्थडे अच्छा कराने का क्रेडिट जाता है कल दीदी को, बेचारी ने बहुत आटा गूंदा। हाँ आटा गूंदने का क्रेडिट मेरे को जाता है, और बनाने का आंटी को। ये भी इसी ने बनाया है, थैंक यू, वेलकम। चलो बाय बाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, और हमारे चैनल के लिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बाय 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 बाय। और